तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने के लिए इंडिया ईट मैनिया वालों को तहे दिल से शुक्रिया। इस YouTube चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चाहे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज मैं आपको दिखाऊंगा वर्ल्ड का सबसे फ्लफीएस्ट ऑमलेट। ये कैसे आइडिया आपको ये लगाने का? ऑमलेट हैदराबाद में एक्सक्लूसिव ऑमलेट स्टॉल कहाँ पे है नहीं है ना, अच्छा, इसलिए वो आइडिया आया था। तो आप देख सकते हो अब इसको हैंड मिक्सर से मिक्स किया जाएगा। एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से अंडे को फेंटा जा रहा है। तो हमारा अंडा अच्छे से फिट चुका है। तो सबसे पहले आ गया यहाँ पे ऑयल। तो देख सकते हो कितने बढ़िया तरीके से हमारा ऑमलेट बनाया जा रहा है यहाँ पे। तो हमारा ऑमलेट एक साइड से रेडी हो चुका है। अब इसको पलटा जाएगा। ऊपर से आ गया बटर। तो हमारा यहाँ पे ऑमलेट बनके रेडी हो चुका है और दोनों साइड से अच्छे से पक चुका है। ये मसाला गार्लिक चिली पाउडर। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।